অসমের পাঁচ কেন্দ্রের মধ্যে বিহালি কেন্দ্রে গেরুয়া ঝড় বিজেপি প্রার্থী দিগন্ত ঘাটওয়ালের জয়লাভ ন হাজার একান্নটি ভোটের ব্যবধানে জয়লাভ দিগন্ত ঘাটওয়ালের মোট পঞ্চাশ হাজার আটশো একষট্টি ভোট পেয়েছেন দিগন্ত এবং তার উল্টো দিকে কংগ্রেস প্রার্থী জয়ন্ত বরা তিনি পেয়েছেন একচল্লিশ হাজার আটশো পাঁচ ভোট অসমের পাঁচ কেন্দ্রের মধ্যে বিহালি কেন্দ্রে গেরুয়া ঝড় বিজেপি প্রার্থী দিগন্ত ঘটওয়ালের জয় ন হাজার একান্ন ভোটের ব্যবধানে জয়লাভ দিগন্ত ঘটওয়ালের স্বাভাবিকভাবেই বিজেপি কর্মীদের মধ্যে আনন্দ উচ্ছ্বাস পরিলক্ষিত হচ্ছে বিহালিতে আমাদের সঙ্গে এই মুহূর্তে সরাসরি রয়েছেন প্রতিনিধি দীপঙ্কর কলিতা আমাদের সঙ্গে সরাসরি রয়েছেন প্রতিনিধি দীপঙ্কর কলিতা দীপঙ্কর গেরুয়া ঝড় বিহালিতেও এবং যে ছবি দেখতে পাচ্ছি স্বাভাবিকভাবেই বিজেপির প্রার্থী দিগন্ত ঘাটওয়ালের জয়লাভে এক আনন্দ উচ্ছ্বাস পরিবেশ বিহালিতে কি ছবি ঠিক এই মুহূর্তে जी दिपर्णा आसाम का जो फाइव जो चुनाव क्षेत्र है वहाँ पर जो जो हो रहा है अभी उपचुनाव उपचुनाव में देखा गया है कि बिहारी जो चुनावी क्षेत्र है यहाँ पर भी बीजेपी का लहर जो है वो दिखा गया है अभी आज इस चुनाव का आज परिणाम निकला है अभी दिखा गया है कि बीजेपी का जो कैंडिडेट है दिगंत आ आ दिगंत घाटवाल वो कैंडिडेट अभी जीती उसका जीत निश्चय वो तय हो गया है अभी वो নাজার সে জাদা ভোট সে বিহালি মেয়ে জিতা হ্যাঁ থাকি দের পেলে थोड़ी देर पहले बहुत ही जश्न मनाए गए थे थोड़ी देर बाद फिर भी थोड़ी देर बाद भी ये जश्न मनाए जाएंगे बिहाली में और देखा गया है कि पांच जो चुनावी क्षेत्र है वहाँ पर एक एक उल्लेखनीय एक समस्ती है बिहारी समस्ती और बिहाली का ये जो चुनावी क्षेत्र ये निर्वाचन चुनावी प्रसार से प्रसार के टाइम समय से भी अभी तक ये बहुत ही सुर्खियों में रहे थे क्योंकि एक तरफ देखा जाए तो बीजेपी का बहुत ज्यादा पर ने, नेतागण का यहाँ भीड़ हुआ था चुनावी प्रसार के लिए और दूसरी तरफ देखा जाए कि कांग्रेस का जो सांसद है गौरव गोगोई वो आ, एक एक तरफ से वो अकेले ही ये कांग्रेस का जो कैंडिडेट है जयंत बड़ा उसका उसके साथ वो अकेले ही वो नेतृत्व दे रहा था अभी इस, इसको लेकर पूरा राज्य में बिहाली को लेकर बहुत जरा जरा चर्चा हो रही थी और आज जो सुनावी जो आ, जो परिणाम निकला है उसमें देखा गया है कि ये बीजेपी का पक्ष में आज आ, जो बिहाली का जनता वो वोट डाउन किया है तो अभी देखा गया है कि रिजल्ट जो निकला है और आ, आ, मैं अगर पिछली अगर पिछली कुछ दिनों पिछली जो बात है वो अगर बोला जाए कि यहाँ बिहारी जो आ, ये जो चुनावी क्षेत्र है ये, ये बीजेपी का बीजेपी का एक घर है और बीजेपी यहाँ पर पिछले कई साल से यहाँ पर वो राज कर रहा है तो बीजेपी के लिए ये बहुत ही आत्मसम्मान का एक युद्ध था या निर्वाचनी युद्ध था और कांग्रेस के लिए ये एक आत्मविश्वास का एक নির্বাচনী യുദ്ധ তো तो सभी जो ও हो रहे थे वो सरसा को अभी सरकार देखा गया है সেই ঠিক ছবি কিন্তু বিHALIRO যে প্রত্যাশিতভাবেই বিজেপির ঝড় এখানে উঠবেই এবং গেরুয়া ঝড়ে উঠেছে দিগন্ত ঘটওয়াল জয়ী হয়েছে বিHALI কেন্দ্র থেকে আপাতত অনেক ধন্যবাদ দিগন্ত آء <laughs>